Hello everyone, good morning to all. Myself Abhinash Panda, lecturer for Civil Engineering Department, one of the Odisha School of Engineering, Cuttack. Today I will explain something about tachyometry. My topic is tachyometry. This is my first lecture. In this lecture, I will explain about these are my contents. So, my contents are first is introduction and definition about tachyometry, then discussion about syllabus. Then your uses of tachyometry, then instruments used in tachyometry, then principle of tachyometry, then determination of horizontal distance by using tachyometry, then determination of Stadia constant, then your some numerical discussion and previous year question discussion. These are my contents. So my first content is introduction and definition. So introduction and definition means what is tachyometry. So this is specially about 6th semester students. In 4th semester, you have learned about different types of surveying instruments. Your first chapter was chain surveying. In chain surveying, you have learned about chain, peg, then tape. So these are the instruments used in chain surveying. So we were using chain surveying today for determination of a horizontal distance. Mainly, chain surveying was used for determination of horizontal distance. Then your second chapter of survey 1 in 4th semester was compass surveying. In compass surveying, we are discussing about compass, or we are measuring horizontal angles by using compass, prismatic compass and other compass. In compass surveying, we are determining horizontal angles. In compass surveying, we are determining horizontal angles. Then other instruments were labeling, we are using dumpy label or auto label. Then other instruments are theodolite. In theodolite, we are determining horizontal distance, vertical distance, vertical angle, ranging. So these are the process used in theodolite. So these are the instruments used in force surveying. We have all studied these instruments in fourth semester. So these are the new topics that will be discussed in 6th semester. So in 6th semester, your first chapter is tachyometry. So we will discuss about tachyometry. So in tachyometry, we are determining horizontal and vertical distance by using angular measurement. So, we determine horizontal and vertical distance determine by using angular measurement. We use angular measurement. So, we use horizontal distance and vertical distance. So, this is the main aim of tachyometry. We are determining horizontal distance and vertical distance by using angular measurements. Angular measurements means angle. That angle may be elevation angle, maybe depression angle. So, amaku angle janathibo. Angle means horizontal angle or vertical angle. So, amaku janathibo. Mainly vertical angle. So, tachyometry ame vertical angle. Vertical angle means angle of elevation, angle of depression. Amaku janathibo. Taku use korikri ame horizontal distance and vertical distance determine kariya. So, first is definition of tachyometry. So, tachyometry is the process of determination of horizontal distance and vertical distance by using angular measurements. See, tachyometry is the process of determination of horizontal distance, vertical distance by using angular measurements only. So only angular measurement use karikiri ame horizontal distance and vertical distance determine kariya. Then a tachyometry ame ko instrument use korche. So tachyometry ame jo instrument use korche ana hoche tachyometer. Tachyometer jemti other instrument thila theodolite, dumpy label, semti ei thire amaro tachyometer jo instrument use hoche se instrument na hoche tachyometer. Then ame discussion kariya syllabus bisoyare. तो एटा होची हमरो चैप्टर 1 6th सेमेस्टर सर्वेइंग 2 रो चैप्टर 1. तो ए चैप्टर 1 नो ना रहूजी कोन हमरो टैक्योमेट्री. तो इथरा हमरो ओनली कांसेप्ट अछि, डेरिवेशन नाही, ओनली रहूची कांसेप्ट. डेरिवेशन किछि भी नाही, तमरो डेरिवेशन किछि भी एग्जाम रे आसीबो नाही, ओनली कांसेप्ट ता बिषय रे पढिया, डिटेल कांसेप्ट खाली पढिया. तो देन हमर कोन रहला अधरे, फर्स्ट रहला हमरो प्रिंसिपल स्टाडिया कांस्टेंट डिटरमिनेशन, माने प्रिंसिपल ऑफ टैक्योमेट्री. देन टैक्योमीटर जो स्टाडिया कांस्टेंट रहूछि ताकू डिटरमाइन करिया. देन होछि हमर कोन ना स्टाडिया टैक्योमीटर विथ स्टाफ हेल्ड वर्टिकल विथ लाइन ऑफ कोलिमेशन होराइजॉन्टल और इंक्लाइंड. माने सेकंड रहूछि हमरो स्टाडिया टैक्योमीटर रे स्टाफटा वर्टिकली रखाइथिबो, लाइन ऑफ कोलिमेशन मे बी होराइजॉन्टल रहि पारिबो, नहले आइदर इंक्लाइंड अपवर्ड नहले इंक्लाइंड डाउनवर्ड. तो ए जो लाइन ऑफ कोलिमेशन बिषय हम ऑलरेडी पढिछे, फोर्थ सेमेस्टर रे पढिछे, लेबलिंग चैप्टर रे पढिछे, थियोडोलाइट चैप्टर रे भी पढिछे ए बिषय रे. तो तथापि एथरे भी डिटेल्स पढिया. ये रहला सेकेंड 1.2. देन 1.3 होची एलिवेशन एंड डिस्टेंस ऑफ स्टाफ स्टेशन, तारा न्यूमेरिकल प्रॉब्लम डिस्कशन करिया.
माने स्टाफ स्टेशन नो एलिवेशन मीन्स वर्टिकल डिस्टेंस आउ डिस्टेंस मीन्स ओरिएंटल डिस्टेंस डिटरमाइन करिया तार न्यूमेरिकल प्रॉब्लम किछ डिस्कशन करिया। सो दिस इज द सिलेबस ऑफ योर टैकियोमेट्री और सिलेबस ऑफ योर चैप्टर 1 ऑफ सर्विंग 2 ऑफ 6th सेमेस्टर। देन योर यूजेस ऑफ टैकियोमेट्री माने हमें टैकियोमेट्री कौन पई यूज करिया। तो टैकियोमेट्री हमर कौन पई यूज करा जाए ना जो जो जगह रे रफ टेरेन थाए किंवा डिफिकल्ट टेरेन थाए माने ग्राउंडटा बहुत रफ थाए डिफिकल्ट थाए तो से जगह रे हमें चेन किंवा कंपास किंवा थियोलाइट यूज करिया प्रॉब्लम हबो। तो सही केस रे हमें कौन करिया ना चेन कंपास यूज न करी टैकियोमेट्रीटा यूज करले हमकु सुविधा हबो सेति पई हमें सेठी टैकियोमेट्री यूज करू। तो फर्स्ट होला टैकियोमीटर कौन ना इन रफ एंड डिफिकल्ट टेरेन वे आर डायरेक्ट लेबलिंग एंड चेनिंग आर आइदर नॉट पॉसिबल और वेरी टेडियस टैकियोमेट्री सर्विंग इज अडॉप्टेड माने जो जगह आम रोच रफ आउ डिफिकल्ट टेरेन माने ग्राउंडटा बहुत रफ रोचे आबड़ाखबड़ा रोचे माने खाल ढीप होती कि डिफिकल्ट रोचे मीन मझे किसी ऑब्स्टेकल आसला लाइक रिवर पॉन्ड एमती सब आसला तो से जगह आम चाहिए चेन यूज करना चेन यूज कर बहुत टाइम लगे बहुत लंबा प्रोसेस हे टाइम नब तो से ही जगह चेन यूज नक आम कि लेबलींग भी यूज कर पारा ना तो टैकियोमेट्री यूज कले प्रिफरेबली भल हे। देन सेकेंड पॉइंट हूँ कौनटा ना आम रोड आउ रेलवे गोटे अच्छे लोकेसन सर्वे कराए लोकेसन सर्वे कराए मैंने कौन ना रोड आउ रेलवे तो आम जो रोड आउ रेलवे तैयारी हुए से तार लोकेसन टा डिटरमाइन करापाई मैंने जो जगह दी आम रोडटा जी कि रेलवे जी तार लोकेसन में कौन कौन सब अच्छी कौ कौ अब्जेक्ट रोचे डिस्टान्स रोचा डिटरमाइन करापाई तो आमर एटा को मेनली प्रिफर करा जाए टैकियोमेट्री प्रिफर करा जाए इजी हुए टैकियोमेट्री। अदर इंस्ट्रूमेंट भी यूज करा जाए लाइक टोटल स्टेशन थियोडोलाइट एगुडा भी यूज करा जाए बट से केस रे भी हमें चाहिए टैकियोमेट्री और टैकियोमीटर यूज कर पारिबा। तो दिज आर ऑल अबाउट यूजेस ऑफ टैकियोमेट्री। देन तो मोर रहिला कौन ना इंस्ट्रूमेंट्स यूज इन टैकियोमेट्री माने हमें टैकियोमेट्री को कौन इंस्ट्रूमेंट यूज करू। टैकियोमेट्री जस्ट लाइक लेबलिंग तो लेबलिंग डंपी लेबल हमें जो यूज करते से ही भाया ता दे जो जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है नियरली सेम इंस्ट्रूमेंट यूज होती तो कौन कौन सब इंस्ट्रूमेंट आधे यूज होना फास्ट हूँ टैकियोमीटर सेकेंड हूँ तुम लेबलिंग स्टाफ और स्टाडिया रड आइदर लेबलिंग स्टाफ यूज हम ना स्टाडिया रड यूज हम आइदर लेबलिंग स्टाफ यूज हम ना स्टाडिया रड यूज हम। तो देन हूँ कौन आम फास्ट इंस्ट्रूमेंट कौन रहा टैकियोमीटर। तो टैकियोमीटर कहले तुम्हें कम बुझ ना सिंपली नथिंग बट ए ट्रांजिट थियोडोलाइट तुम ऑलरेडी थियोडोलाइट पढ़ाई थी 4th सेमेस्टर रे तो से थियोडोलाइट दि प्रकार था गोटे थी ट्रांजिट थियोडोलाइट और नॉन ट्रांजिट थियोडोलाइट बट टैकियोमीटर कहले कौ थियोडोलाइट आधे यूज होना ट्रांजिट थियोडोलाइट यूज हो। ट्रांजिट थियोडोलाइट मीन्स कौन ना जो थियोडोलाइट्र टेलीस्कोपटा एमती वर्टिकली मूव कर पार अप डाउन हो पार पूरा 360 डिग्री बुली पार तो सहीटा कहते ट्रांजिट थियोडोलाइट। सो से ट्रांजिट थियोडोलाइट फिटेड विथ एन एनालिटिक लेंस गोटे एनालिटिक लेंस तेरे खंजा ही थोड़ा एनालिटिक लेंस कौन पर खंजा हुए ना तार किसी प्रॉपर्टी की मॉडिफाई करने किसी स्पेशल करने तो से ट्रांजिट थियोडोलाइट कौन खंजा जाए ना गोटे एनालिटिक लेंस खंजा जाए। सो टैकियोमीटर इज नथिंग बट ए ट्रांजिट थियोडोलाइट फिटेड विथ एन एनालिटिक लेंस। देन ये टैकियोमीटर में कौन रोचे ना डायाफ्रागम गोटाए रोचे ऑलरेडी तुम 4th सेमेस्टर पढ़ाई डायाफ्रागम क्या क्या भितर थाए ना ऑब्जेक्ट ग्लास आउ आईपीएस भितर थाए आईपीएस नियर रहकर थाए डायाफ्रागम से डायाफ्रागम में कौन थाए ना आम क्रॉस हेयर थाए क्रॉस हेयर मैंने केमती आम आगु रोला डंपी लेवल ऑलरेडी पढ़ाई थियोडोलाइट पढ़ाई क्रॉस हेयर टा नॉर्मली आम गोटे थाए होराइजेंटली क्रॉस हेयर सेंट्रल होराइजेंटली क्रॉस हेयर आउ बेले एम थाए होराइजेंटल क्रॉस हेयर ऊपर गोटाए क्रॉस हेयर ऊपर गोटाए क्रॉस हेयर होराइजेंटल क्रॉस हेयर तले गोटाए क्रॉस हेयर मैंने होराइजेंटली तीन टा क्रॉस हेयर रही थाए कौटे थाए ना डंपी लेवल थाए आउ ऑटो लेवल भी थाए आउ एथरे भी रहे थियोडोलाइट नॉर्मली सेंट्रली होराइजेंटल क्रॉस हेयर टा थाए। तो एथरे जो डिफरेंट स्टाडिया डायफ्राम रोचे क्रॉस हेयर टा जो अरेंजमेंट रोचे तो से गुड़ा सब विषय सब देखा। तो देख तो ये सब डिफरेंट क्रॉस हेयर अरेंजमेंट्स तो दीज आर द डिफरेंट क्रॉस हेयर अरेंजमेंट्स यूज इन टैकियोमीटर। सो दिस इज वन टाइप्स ऑफ क्रॉस हेयर अरेंजमेंट और डायफ्राम दिस इज अनदर टाइप एंड दिस इज अनदर टाइप तो दीज आर द थ्री टाइप्स ऑफ अरेंजमेंट्स ऑफ अ क्रॉस हेयर यूज इन टैकियोमीट्री दीज आर द थ्री टाइप्स ऑफ अरेंजमेंट्स ऑफ क्रॉस हेयर। देन योर लेबलिंग स्टाफ और स्टाडिया रॉड तो लेबलिंग स्टाफ विषय ऑलरेडी तुमको पढ़ाई 4th सेमेस्टर लेबलिंग रे लेबलिंग स्टाफ कौन थाए ना नॉर्मली लेबलिंग स्टाफ केते थाए ना 5 सेंटीमीटर 15 सेंटीमीटर भितर तार विड्थ रही थाए
ता विड्थ जो रहुची 5 सेंटीमीटर रु 15 सेंटीमीटर भीतर एटा देखो ए जो जिनसटा देखुछ एटा होची लेबलिंग स्टाफ तो ए जो विड्थ तार रहुची केते भीतर रहुची ना 5 सेंटीमीटर रु 15 सेंटीमीटर भीतर रहुची विड्थ मींस देखो ए जो विड्थ जो रहुची तो ए विड्थटा तुम केते भीतर रहुची ना 5 सेंटीमीटर रु 15 सेंटीमीटर भीतर रहुची तो ये रहिला लेबलिंग स्टाफ और स्टाडिया रोड एका भलिया पाखापाखी दुईटा को एका भलिया ए दुईटा को लेबलिंग स्टाफ और स्टाडिया रोड आ विड्थटा केते रु केते भीतर रहुची ना 5 सेंटीमीटर रु 15 सेंटीमीटर भितर आसीज विड्थ देन आर लेंथटा तो लेंथटा केते मीटर भितर आसुची ना 3 मीटर रु 5 मीटर भितर आसुची नॉर्मली आमको कॉलेज रे जो लेबलिंग स्टाफ दिया हुए तार लेंथ थाए 4 मीटर 3 फोल्डेड हो थाए 3 फोल्डेड मीन्स के थाए ना बटमटा थाए आम 1.25 तापर सेकेंड फोल्डर थाए 1.25 मीटर फास्टा 1.25 मीटर तापरटा 1.25 मीटर तापरटा 1.5 मीटर तो टोटाली सम हो गले 4 मीटर तो यही लेबलिंग स्टाफ आम यूज कराए तो आर देन हूँ लिस्ट काउंट ऑफ लेबलिंग स्टाफ मैंने लेबलिंग स्टाफ आम के मिनिमम रीडिंग नहीं पारे ये तुम मैंने देखुथ इट सब ब्लाक आउ येलो डिजन कराई तो आम कलेज जोटा थाए ता ब्लाक ह्वैट थाए ना रेड ह्वैट डिजन भी रही थाए ये जो इच डिजन गुड़ा तुम देखु तार केते विड्थ रोचे ना 5 mm गोटे जगह 5 mm थाए गोटे जगह 1 mm थाए तो मोस्टली मैक्सीम इंस्ट्रुमेंट 5 mm रही थाए तो दि प्रकार यूज हो गोटे रहा लेबलिंग स्टाफ आ गोटे रहा स्टाडिया रड दुटाक देखा एका भाया बस टिके कंस्ट्रक्शन टिके खाली चेंज तो ये रहा कौन ना लेबलिंग स्टाफ और स्टाडिया रड ये रहा टाकियोमीटर ये जो इंस्ट्रुमेंटा रहा ये रहा टाकियोमीटर इट्स जस्ट लाइक डंपी लेबुल सिमिलर टू डंपी लेबुल डंपी लेबुल पाखापाखी सेम रही देखा डंपी लेबुल भाया बट ट्रांजिट थ्योर लाइट ये गोटे तो यहाँ रहा कौन टाकियोमीटर तो दीज आर द इंस्ट्रुमेंट्स यूज इन टाकियोमेट्री सो फर्स्ट इज योर टाकियोमीटर सेकेंड इज योर लेबलिंग स्टाफ और स्टाडिया रड सो दीज आर द इंस्ट्रुमेंट्स यूज इन टाकियोमेट्री देन वी विल डिस्कस अबाउट प्रिंसिपल ऑफ और टाकियोमेट्री देन डिस्कस करिया एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ टाकियोमीटर मैं गोटे टाकियोमीटर कौन कौन सब एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स रही थाए मैंने टाकियोमीटर को कैरेक्टरिस्टिक्स द्वारा आम टाकियोमीटर को अदर इंस्ट्रुमेंट को डिफरेंशिएट कर पारिबा टाकियोमीटर स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सब तो दीज आर द स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ टाकियोमीटर सी तो इन ए टाकियोमीटर द वैल्यू ऑफ मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट दैट सी एफ बाय आई यू हैव सीन हियर रिटन एफ बाय आई मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट इज 100 तो इफ ए टाकियोमीटर इज परफेक्ट देन इट्स मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट वैल्यू इज ऑलवेज 100 तो इट इज वन ऑफ इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स देन योर द टेलीस्कोप सुड बी प्रोभाइड विथ आनालीटिक लेंस ये जो टाकियोमीटर जो टेलीस्कोप रोचे ताद गोटे आनालीटिक लेंस प्रोभाइड कराई थी आनालीटिक लेंस ये प्रोभाइड कराई थाए तार गोटे रोच आडिटिव कन्स्टांट से आडिटिव कन्स्टांटर भैल्यू को जीरो कराइप से आनालीटिक लेंस प्रोभाइड कराई थाए जो सेकेंड पॉइंट अच्छी द टेलीस्कोप सुड बी प्रोभाइड विथ आनालीटिक लेंस तो आम आनालीटिक लेंस ए प्रोभाइड करुचे जेथे जो आडिटिव कन्स्टांट रोचे तार भैल्यू जीरो हम आ मल्टीप्लाइंग कन्स्टांटर भैल्यू के जोटा के बाय आई से 100 देन थर्ड प्रॉपर्टी टेलीस्कोप सुड बी पावरफुल मैग्निफिकेशन सुड बी पावरफुल देन मैग्निफिकेशन सुड बी 20 to 30 times द डायमीटर तो आम ये टेलीस्कोप यूज हो टाकियोमीटर ताको आम 20 to 30 times मैग्निफिकेशन पावर वाला रोच मैंने आम चाहिए गोटे ऑब्जेक्ट को 20 to 30 times जूम इन जूम आउट करपर ये रोचे मैंने टाकियोमीटर जो टेलीस्कोप यूज हो तार मैग्निफिकेशन पावर 20 to 30 times आम जूम इन जूम आउट करपर देन हूँ तुम द विजन थ्रू द टेलीस्कोप सुड बी क्लीयर एंड ब्राइट इमेज आट लंगर डिस्टेंस मैंने टेलीस्कोप जो ये जो टेलीस्कोप खंजा होार विजनटा पूरा क्लीयर हो क्लीयरली देखा आ लंगर डिस्टेंस भी क्लीयर देखा तो यार रोचार यही सब क्यारेक्टरिस्टिक्स आर सब कौन रोचे ना टाकियोमीटर स्पेशल क्यारेक्टरिस्टिक्स दीज आर द स्पेशल क्यारेक्टरिस्टिक्स अफ टाकियोमीटर देन वी विल डिस्कस अबाउट प्रिंसिपल ऑफ स्टाडिया टाकियोमीटर मैंने स्टाडिया टाकियोमीटर आम को प्रिंसिपल यूज करचे तो ये मेनली आम को प्रिंसिपल यूज होता प्रिंसिपल ऑफ आइसोस्केल ट्रायंगल गोटे आइसोस्केल ट्रायंगल प्रिंसिपल यूज होती आइसोस्केल ट्रायंगल मीन सम दिबाहु त्रिभुज
माने टू साइड इक्वल थिबो तो प्रिंसिपल ऑफ आइसोस्केल ट्रायंगल कौन कहूँ ना द रेशियो ऑफ परपेंडिकुलर एंड बेस द रेशियो ऑफ परपेंडिकुलर एंड बेस ऑफ डिफरेंट सिमिलर ट्रायंगल्स आर सेम माने डिफरेंट सिमिलर ट्रायंगल लो परपेंडिकुलर और बेस भितर जो रेशियो सब कांस्टेंट रहिबो द रेशियो ऑफ परपेंडिकुलर एंड बेस ऑफ डिफरेंट सिमिलर ट्रायंगल्स आर कांस्टेंट सो दिस इज द प्रिंसिपल ऑफ आइसोस्केल ट्रायंगल दिस प्रिंसिपल इज यूज्ड इन टैकियोमेट्री वी आर यूजिंग दिस प्रिंसिपल टू फाइंड आउट द होराइजेंटल डिस्टेंस इन टैकियोमेट्री सो दिस इज आवर प्रिंसिपल ऑफ स्टडी ऑफ टैकियोमेट्री देन यू हैव सीन दीज आर द डिफरेंट लेबलिंग स्टैप्स हियर आई हैव शोन इन ब्लैक लाइन्स दीज आर द लेबलिंग स्टैप्स तो ये लेबलिंग स्टाप रे मु राइट मार देली राइट क्लिक कर देली तो ये होची लेबलिंग स्टाप रो तीनटा पोजीशन तो ये जो तीनटा तुम मन देखु ये हला लेबलिंग स्टाप रो तीनटा पोजीशन तो ये होची हमरो लेबलिंग स्टाप रो तीनटा पोजीशन रहुची तो तीनटा पोजीशन ने एठी लेबलिंग स्टाप रखाइछ गोटा एठी गोटा रखा होइछ आ गोटे एपटे गोटे रखाई आ गोटे एपटे गोटे तीन टा पोजिशन लेबलिंग स्टाफ को रखाई देख एटा रहिला हमरो टैकियोमीटर ये जो ओ अच्छी हमर ये ओ जगह हमरो टैकियोमीटर अच्छी ये जगह रहिला किए टैकियोमीटर ये जगह रहिला टैकियोमीटर देन ये फास्ट हमरो लेबलिंग स्टाफ रखाई एठी लाइन हमर जाई छी लाइन ऑफ कॉलिमेशन यू हैव सीन हियर थ्री लाइन ऑफ कॉलिमेशंस वन इज अपर इनक्लाइन लाइन ऑफ कॉलिमेशन अनदर इज डाउनवर्ड इनक्लाइन लाइन ऑफ कॉलिमेशन अनदर इज होराइजेंटल लाइन ऑफ कॉलिमेशन तो ये हमारे तीन टा लाइन ऑफ कॉलिमेशन रहुछि काहेकी तीन टा लाइन ऑफ कॉलिमेशन रहुछि ना ये जो आम जो रहुछि तो आमर जो लाइन ऑफ कॉलिमेशन रहुछि कहाँ पर सेटा डिपेंड करे ना स्टाडिया डायाफ्राम उपर तो ये जो स्टाडिया डायाफ्राम रहुछि होराइजेंटली तीन टा क्रॉस हेयर रहुछि आमर मझे सेंट्राली होराइजेंटल क्रॉस हेयर गोटे रहिला लंगर जोटा कि ऊपर गोटे होराइजेंटल क्रॉस हेयर ता तले गोटे होराइजेंटली क्रॉस हेयर तो तीन टा होराइजेंटल क्रॉस हेयर रहुछि तो ये जो तीन टा होराइजेंटल क्रॉस हेयर रहुछि सेंट्रल होराइजेंटल क्रॉस हेयर देकरी गोटाए लाइन ऑफ कॉलिमेशन जाउछि आउ अपर होराइजेंटल क्रॉस हेयर देकरी आउटे लाइन ऑफ कॉलिमेशन जाउछि आउ लोअर होराइजेंटल क्रॉस हेयर देकरी आउटे लाइन ऑफ कॉलिमेशन जाउछि तो ये टोटल उपरे तीन टा लाइन ऑफ कॉलिमेशन गोटाए एमिति करी जाउछि आउटे सेंट्रली होराइजेंटल जाउछि आउ गोटाए एमिति जाउछि डाउनवर्ड जाउछि तो तीन टा लाइन ऑफ कॉलिमेशन जाउछि तुम ये देखि पार्थ ये तीन टा लाइन ऑफ कॉलिमेशन हमर जाइछ गोटाए ऊपर जाइछि आ गोटाए मझे डॉटेड लाइन ने दिया हिछि आ गोटाए तले दिया हिछि तो तीन टा लाइन ऑफ कॉलिमेशन जाउछि तो जेहेतु तीन टा लाइन ऑफ कॉलिमेशन जाउछि तो हमर एठी तीन टा स्टाफ रीडिंग देखेबो देखाउ छी तीन टा स्टाफ रीडिंग देखेबो तो मु से स्टाफ रीडिंग रो और लाइन स्टाफ रीडिंग गुडा को ए1 सी1 बी1 मार्किंग कर दे छी माने अपर लाइन ऑफ कॉलिमेशन जोठी जो स्टाफ रीडिंग ता देखेला माने जो रीडिंग जो पॉइंट रे टच कला सेटा को ए वन देछि सेंट्रल जोठी टच कला सेटा को सी वन देछि देन लोअर टा जोठी टच कला सेटा को बी वन देछि एटा हो फर्स्ट लेबलिंग स्टाफ रे सेही भले सेकंड लेबलिंग स्टाफ रे अपर लाइन ऑफ कॉलिमेशन जोठी टच करछि सेटा को ए टू दिया हिछि सेंट्रल जोठी टच करछि ताको सी टू दिया होछि लोअर जोठी टच करछि ताको बी टू देछि सेही भले थर्ड रे भी देछि थर्ड लेबलिंग स्टाफ रे सेही भले देछि ए थ्री सी थ्री बी थ्री एमती मु तीन टा लेबलिंग स्टाफ को तीन टा डिफरेंट पोजिशन रे रखी तीनटा डिफरेंट पोजिशन रखी आउ फास्ट लेबलिंग स्टाफ आउ इंस्ट्रूमेंट भितर डिस्टेंस को कैपिटल डी वन सेकेंड लेबलिंग स्टाफ आउ इंस्ट्रूमेंट भितर डिस्टेंस को डी टू नौ थर्ड लेबलिंग स्टाफ आउ इंस्ट्रूमेंट भितर डिस्टेंस को डी थ्री नौ तो डी वन कहले होराइजेंटल डिस्टेंस बिटवीन इंस्ट्रूमेंट एंड स्टाफ वन डी टू कहले होराइजेंटल डिस्टेंस बिटवीन इंस्ट्रूमेंट एंड स्टाफ टू डी थ्री कहले होराइजेंटल डिस्टेंस बिटवीन इंस्ट्रूमेंट एंड स्टाफ थ्री देन ये आमको तीन टा स्टाफ रीडिंग मिल प्रति स्टाफ रे तीन टा रीडिंग गोटे ए वन रीडिंग मिल आ गए सी वन आ गए बी वन तो आम मन रख अपर रीडिंग रु जदि लोअर रीडिंग के माइनस कर दो देन आमको यही भैल्यूटा मिल जोटा को आम नौचे स्टाफ इंटरसेप्ट कौचे यही भैल्यूटा को आम कौन कौचे ना स्टाफ इंटरसेप्ट स्टाफ इंटरसेप्ट मीनस अपर स्टाफ रीडिंग लोअर स्टाफ रीडिंग डिफरेन्स ये जिनसटा स्टाफ इंटरसेप्ट एस वन नि एस वन कहले कौनटा ना स्टाफ इंटरसेप्ट सेमती एस टू रहा सेकेंड लेबलिंग स्टाफ रटाफ इंटरसेप्ट एस थ्री रहा
सेकेंड थर्ड लेवलिंग स्टाप रो स्टाप इंटरसेप्ट। तो ये जब आम कंपेयर करा तीन टा आइसोस्केल ट्रायंगल आमको मिल जाऊँगी। फर्स्ट आइसोस्केल ट्रायंगल हूँ ओ ए वन बी वन, सेकेंड आइसोस्केल ट्रायंगल ओ ए टू बी टू, थर्ड आइसोस्केल ट्रायंगल ओ ए थ्री बी थ्री। तो ये आमको तीन टा आइसोस्केल ट्रायंगल मिल जाऊँगी। तो ये जो आइसोस्केल ट्रायंगल फर्स्ट आइसोस्केल ट्रायंगल विषय जब आम डिस्कसन करा ओ ए वन बी वन, तो ये परपेंडिकुलर आसो ओ सी वन दैट इक्वल टू डी वन, बेस किए आसो ना ए वन बी वन दैट इक्वल टू एस वन। तो फर्स्ट आइसोस्केल ट्रायंगल परपेंडिकुलर आसला ओ सी वन जोटा कि डी वन, बेस आसला ए वन बी वन जोटा कि एस वन। देन सेकेंड आइसोस्केल ट्रायंगल परपेंडिकुलर आसला ओ सी टू जोटा कि डी टू, आ बेस आसला किए ए टू बी टू जोटा कि एस टू। देन थर्ड आइसोस्केल ट्रायंगल परपेंडिकुलर आसो ओ सी थ्री जोटा कि हूँ डी थ्री, आ बेस आसो किए ए थ्री बी थ्री जोटा हूँ एस थ्री। तो आम जब ये प्रिंसिपल ऑफ आइसोस्केल ट्रायंगल अप्लाई करिया ताहले कौन हो ना परपेंडिकुलर बाय बेस सब बेले कांस्टेंट रहिबो। तो परपेंडिकुलर कहले ये किए ओ सी वन और डी वन बाय बेस किए एस वन। सेमती एपट ट्रायंगल ओ ए टू बी टू परपेंडिकुलर किए ओ सी टू बाय बेस कहले किए ए टू बी टू। तो फास्ट यार जब आम देखिया परपेंडिकुलर बाय बेस किए आसो ना ओ सी वन बाय ए वन बी वन और आम कहीपर जे डी वन बाय एस वन। सेमती सेकेंड रो किए आसो ना ओ सी टू बाय ए टू बी टू और डी टू बाय एस टू। थर्ड रो किए आसो ना ओ सी थ्री बाय ए थ्री बी थ्री दैट इक्वल टू डी थ्री बाय एस थ्री। तो आम प्रिंसिपल ऑफ आइसोस्केल ट्रायंगल ये लिखाला कौन ना देख प्रिंसिपल ऑफ आइसोस्केल ट्रायंगल कौन कौन ना तो देखो प्रिंसिपल ऑफ आइसोस्केल ट्रायंगल जदि आम ये पकाउे तो कौन आसो ना ओ सी वन बाय ए वन बी वन इक्वल टू ओ सी टू बाय ए टू बी टू इक्वल टू ओ सी थ्री बाय ए थ्री बी थ्री इक्वल टू कांस्टेंट लिखाई से। तो यहाँ रहा परपेंडिकुलर बाय बेस। तो ओ सी वन जगह आम कौन पकई पारा ना डी वन बाय ए वन बी वन जगह एस वन, डी टू बाय एस टू, एमती डी थ्री बाय एस थ्री इक्वल टू कांस्टेंट। तो ये रहा आमर कौन प्रिंसिपल ऑफ स्टाडिया टैक्योमेट्री, मैंने स्टाडिया टैक्योमेट्री प्रिंसिपल कौन रोचना आम।